सबको एक एक पक्षी का नाम बताते हुए पीछे जाना है। जिसका मैच करेगा उसके लिए क्लैप होगा। 1 2 3 स्टार्ट। बोलो शिवांशी। पीछे जाओ नहीं, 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 जल्दी बोल पीछे जाओ। वेरी गुड, क्लैप कर दो भाई, सारे बच्चे क्लैप करो रोहित के लिए, जोरदार ताली। चील मैच हो गया।